हेलो, मैं बना रही हूँ कॉर्न, स्वीट कॉर्न विथ चाट मसाला एंड लेमन जूस। वेट फॉर 5 मिनट्स। ये देखिए जी, पानी हो गया आउट और कॉर्न हो गया इन। अब मैं इसमें डालूंगी लेमन जूस, लेमन जूस, चाट मसाला, अहमद का चाट मसाला जी, अहमद का चाट मसाला और तो